नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर राजेश रोशन आपके अपने YouTube चैनल ग्लोबल हेल्थ हॉस्पिटल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी हम आपके बीच में कोरेक्स डीएस सिरप का रिव्यू करने जा रहे हैं। कोरेक्स डीएस सिरप है क्या? कोरेक्स डीएस सिरप किस बीमारी में काम करता है? कोरेक्स डीएस सिरप का कंपनी का नाम क्या है? कोरेक्स डीएस सिरप का प्राइस क्या है? कोरेक्स डीएस सिरप का कंपोजिशन क्या है? आपको वह सारी बातें इस वीडियो में कवर करेंगे। आपको बहुत ही आसान तरीका से मैं समझाऊंगा, मैं बताऊंगा। अगर आपको कहीं भी इस वीडियो में समझ में नहीं आए तो प्लीज कमेंट करें, हम बहुत ही जल्द आपके कमेंट का जवाब देंगे वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों, शुरू करते हैं कोरेक्स डीएस सिरप के बारे में। तो कोरेक्स डीएस सिरप यह एक ब्रांड नेम है। कोरेक्स डीएस सिरप को फाइजर कंपनी ने मैन्युफैक्चर किया है। कोरेक्स डीएस सिरप का प्राइस यानी कि कीमत 50 ml बोतल का कीमत 102 रुपया 29 पैसा पड़ता है और कोरेक्स डीएस सिरप 100 ml बोतल का कीमत 155 रुपया पड़ता है। अब बात करते हैं कि कोरेक्स डीएस सिरप किस बीमारी में काम करता है। तो कोरेक्स डीएस सिरप यह सूखा खांसी के लिए सबसे बेस्ट सिरप है। यानी कि कोई भी मरीज को, कोई भी व्यक्ति को अगर सूखा खांसी हो गया है, ड्राई कफ हो गया है, जो कि बहुत सारे दिनों से परेशान है, कितने सारे मेडिसिन, कितने सारे दवाई खा चुके हैं, कितने सारे सिरप खा चुके हैं खांसी के लिए, लेकिन उसका खांसी ठीक नहीं हो रहा है, तो आप कोरेक्स डीएस सिरप का सेवन डॉक्टर की सलाह से करें। तो दोस्तों, कोरेक्स डीएस सिरप में जो कंपोजिशन है वो है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरोफेनिरामिन मिलेट। सूखा खांसी के लिए सबसे बेस्ट सिरप है। जैसे ड्राई कफ हो गया है, किसी को सूखा खांसी हो रहा है, तो उसको बहुत ही परेशानी हो रहा है, खांसते खांसते उसको सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, या साथ में अगर आपको कोल्ड हो गया है यानी कि सर्दी जुकाम हो गया है और साथ में सोर थ्रोट हो गया यानी कि आपका गले में खराश हो गया है, तो यह सभी समस्याओं को दूर करने के लिए कोरेक्स डीएस सिरप आपको बहुत ही बेहतर रिजल्ट देगा। अब बात करते हैं कि सूखा खांसी चाहे बच्चा को हो, जवान को हो या बूढ़ा को हो, खांसी करते करते बलगम नहीं निकलता हो, सिर्फ खांसी करता हो, तो उसके लिए कोरेक्स डीएस सिरप का सेवन करने से आपको बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेगा। और साथ में आपको कोई भी अगर मेडिसिन लेना है तो डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। अब इसके कोरेक्स डीएस सिरप के डोज के बारे में बात करते हैं। अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो इसका भी डोज एज के हिसाब से, वजन के हिसाब से और डॉक्टर की सलाह के हिसाब से दिया जाता है। फिर भी अगर आप इस कोरेक्स डीएस सिरप का सेवन करना चाहते हैं सूखा खांसी के लिए, तो 2 साल से 6 साल तक के बच्चों को 1.25 ml सुबह, दोपहर, शाम, बेहतर परिणाम के लिए आप 3 से 4 टाइम ले सकते हैं। और 6 साल से 12 साल तक के बच्चों को 2.5 ml सुबह, दोपहर, शाम, इसको भी अच्छे परिणाम के लिए 3 से 4 टाइम लेना चाहिए। अब हम बात करते हैं एडल्ट के बारे में, यानी कि 18 साल से ऊपर जितने भी व्यक्ति हैं, अगर उसको सूखा खांसी हो रहा है तो 5 ml सुबह, दोपहर, शाम, इसको भी बेहतर परिणाम के लिए 3 से 4 टाइम लेना चाहिए। तो ये था दोस्तों कोरेक्स डीएस सिरप का डोज। अब हम बात करते हैं कि अगर किसी इंसान को कोरेक्स डीएस सिरप सूट नहीं किया, किसी व्यक्ति को सूट नहीं किया, तो उसको क्या क्या साइड इफेक्ट दिखाई दे सकता है। जैसे पूरे शरीर में इचिंग हो जाना, नोचनी हो जाना, पेट में मरोड़ हो जाना, दर्द हो जाना, दस्त हो जाना, उल्टी हो जाना, माथा में दर्द हो जाना, माथा में चक्कर देना। अगर ऐसा लक्षण आपको दिखाई दे तो तुरंत मेडिसिन को रोके और साथ में अपने जो भी आपके पास के नजदीकी डॉक्टर है उससे जाके मिलें। तो ये था दोस्तों कोरेक्स डीएस सिरप का रिव्यू। अगर हमारा यह वीडियो आपको हेल्पफुल रहा तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और अगर आप इस वीडियो में नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल ग्लोबल हेल्थ हॉस्पिटल चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें
ताकि आने वाले वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।